अरे देखो इसकी पिचकारी। टॉमी अपनी पुरानी टूटी हुई पिचकारी से होली खेल रहा था। कपड़े फटे हुए, रंग भी कम। तभी दो अमीर डॉग्स वहां से गुजरे। उनके पास बड़ी चमकदार पिचकारियां थी। उन्होंने हंसकर कहा, इससे भी होली खेलनी है? टॉमी चुप हो गया। आंखों में हल्का सा दुख था, पर दिल में एक फैसला। अगले दिन से उसने मेहनत शुरू कर दी। कभी मजदूरी की, कभी फल बेचे, कभी भारी कट्टे उठाए। दिन भर पसीना, रात को थकान, पर टॉमी रुका नहीं। कुछ हफ्तों बाद उसने अपने पैसे से एक बड़ी सुंदर पिचकारी खरीदी। होली के दिन वो कॉन्फिडेंट होकर वापस आया। दो अमीर डॉग्स हैरान रह गए। ये इतनी अच्छी पिचकारी कहाँ से लाया? टॉमी मुस्कुराया। मेहनत का रंग सबसे गहरा होता है, और इस बार सबसे ज्यादा रंग उसने ही उड़ाया।